आज एक्सप्लोर करते हैं बेकअवे बेकरी। लेट्स गो। बाहर से तो बेकअवे बेकरी की वाइब बहुत ही अच्छी आ रही थी गाइस, और जब मैं अंदर गई तो इतने मज़ेदार कस्टमाइज केक की डमीज देख के मेरे मुंह में आ गया पानी। और वहीं आपकी बहन ने डिसाइड कर लिया कि अब से जो भी कस्टमाइज केक बनेंगे वो यहीं से बनेंगे, बिकॉज इनके प्राइजेस इतने अफोर्डेबल और इतने रिजनेबल हैं कि कोई भी अफोर्ड कर सकता है। इसीलिए मैं तो बगैर टाइम को वेस्ट किए मामा के लिए सरप्राइज केक का ऑर्डर दे आई हूँ। अब आप सब लोग भी जाएं, इनके पास मदर्स डे के लिए बहुत ही स्पेशल केक्स हैं।